वो ट्रैक्टर से ऊपर की 9 इंच मिट्टी भुरभुरी होती है, लेकिन 9 इंच के नीचे वो जो प्लाऊ है वो कितना प्रेशर देता होगा जमीन पर? तो 4 बार जब वो प्लाविंग करता है, 1 साल के बाद, दूसरे साल के बाद, तीसरे साल के बाद, आज की स्थिति में हालत ऐसी हुई है, स्पेशली इन पंजाब, हालत ऐसी हुई है कि 9 इंच के नीचे एक कड़क स्ट्राटा बन गया है, एक हार्ड पैन बन गया है। इसलिए प्लाविंग इज द बिगेस्ट एनिमी।